नमस्कार मेरे भाई और बहनों, मेरे सरोज वाला घरेलू स्पिरिचुअल चैनल पर आने के लिए आप सबका स्वागत है। वीडियो को देखने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए आप सबका मैं धन्यवाद करती हूँ। आज का हमारा टॉपिक है कान। हमें कानों से सुनना कैसे बंद हो जाता है, या कानों के अंदर हमारे सीटी सी बजती रहती है, या हमें ऊंचा सुनाई देता है, या कानों के अंदर जो भी कोई भी प्रॉब्लम है वो क्यों हो जाती है। जो हमारे कान है ना, वो अच्छी बात सुनना चाहते हैं, वो क्रोध वाली बात, गुस्से वाली बात या कोई नेगेटिव बात वो सुनना नहीं चाहते हैं। या कोई जैसे हमारा वातावरण ऐसा है, गाली गलौच वाला है, या अच्छा व्यवहार नहीं उस घर के अंदर हो रहा, उस इन्वायरमेंट के अंदर नहीं हो रहा, पर हमारे कानों को सुनना पड़ता हो, तो इस करके फिर क्या होता है, कान बंद कर लेते हैं। अभी मैंने सुननी नहीं है आवाज़ है। ये हमारा ये लुइस ये बताया है, यू कैन हील योर बॉडी के अंदर ही बताया गया भी ऐसे ये कारण है। बाकी हमारा एक आधा दूसरा बाहर वाला कारण हो सकता है, बाकी यही कारण होते हैं। अगर हम अपने विचारों को बदल लेते हैं तो हमारी कानों की समस्या लगभग खत्म हो जाएगी। आपकी जो भी दवाई बूटी चल रही है वो खाते रहिए, और उसके साथ आप ये मंत्र करते रहिए, तो आप देखना इसे आप अपने अंदर से जानो, हाँ भी ये सच्ची बात है कि नहीं, आप अपने आप ही पहचानोगे। तो अगर आप ये मंत्र करोगे तो जल्दी आपके आराम आएगा और आप ठीक हो जाओगे। तो हमने अब 5 मिनट आपने सवेरे, 5 मिनट रात को सोते टाइम ये मंत्र बोलना। और ये वैसे तो होता ना भी 40 दिन का होता है, और अगर हम ज़्यादा करें जब तक ठीक ना हो आप करते रहो। इसमें तो कोई पैसा नहीं लगता आपका, आपने तो दो मिनट ही निकालने हैं। अगर हम अपने जीवन के लिए 2 मिनट नहीं निकाल सकते तो हम किसी और के लिए क्या निकालेंगे। सबसे पहले तो हमने अपने आप शरीर के लिए देना है। अपने शरीर की केयर करो आप। अगर आप शरीर की केयर करोगे तो हम दूसरों की केयर कर पाएंगे। अगर जो ये कहता है मैं तो दूसरों की करूँगा, अपनी नहीं करता, तो फिर ये तो परमात्मा के रूल नहीं है। परमात्मा क्या कहता है, तेरे को यहाँ पर धरती पर बनाकर भेजा है, पहले तू अपने आप को संभाल, फिर दूसरों को संभालना है। तो रात को हमने सोते टाइम जो हमारा सबकॉन्शियस माइंड है एक्टिव होता है, वो सारी रात इस चीज़ को ये रिवाइज करता रहेगा। और सवेरे जब हम सोते उठे ना, उसी टाइम पैर नीचे रखने से पहले आप ये मंत्र बोलो, आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर चला जाएगा। तो हमने क्या बोलना है, मैं जीवन की खुशियों को सुनता हूँ, मैं जीवन का एक हिस्सा हूँ, मैं प्रेम से सुनता हूँ, मैं जीवन की खुशियों को सुनता हूँ। भी जो भी खुशी वाली बात है ना, मैं वही सुनूंगा, वो दूसरी बात उसने सुननी नहीं है कान ने है। दूसरी बात वो ऊपर से निकाल दो अपने, आप मत सुनो उन बातों को। तो उस ऐसे ऐसे ना आपके साथ ऐसा इन्वायरमेंट हो जाएगा, वो अपने आप, या तो लोग या रिश्ते वो अपने आप ही चले जाएंगे आपकी लाइफ से, जब आप ये बात कहोगे ना। या फिर आप जब वो इन्वायरमेंट ऐसा, आप कोई ऐसे काम में लग जाओगे, आप अपने काम में, तो आपके कान सुनना बंद कर देंगे। तो क्या करना कान के लिए, कान जो है ना, हम कह देते ना ये सारी बात सुनते हैं। हमारा जो एक एक अंग ये ना एक एनर्जी है परमात्मा की, जो भी कहते हैं ना भी कण कण में भगवान है, तो सभी में भगवान वो सुन रहे हैं। तो कौन सी बात सुनेगा कान, मैं जीवन की खुशियों को सुनता हूँ, मैं जीवन का एक हिस्सा हूँ। जीवन जो हम तो अमर है, मरते नहीं कभी, आत्मा हमारी अमर है, ये चोला तो हम छोड़ जाएंगे। तो क्या एक हिस्सा है, ये कान भी एक हिस्सा है जीवन का। इसके अंदर भी आत्मा का कुछ प्रकाश हमारे सारी बॉडी के अंदर है, तब ये शरीर चल रहा है हमारा। तो मैं जीवन का एक हिस्सा हूँ। भी जो ये कान है ना, वो भी एक जिंदगी का एक हिस्सा है। अगर कान ना होए तो देखो, अगर आपका कान ना होए, काम ना करे, तो आप कैसे किसी की आवाज़ नहीं सुन सकते, अपनी बातों को बता नहीं सकते। आपको दुख है, सुख है, खाना है, कुछ है, तो आप कैसे एक्सप्रेस करोगे, कैसे बोलोगे, कैसे। अब देखो कान है तो हम बोल सकते हैं, हमारी जुबान भी काम करती है, गला भी काम करता है, हम सारे काम अपने कर सकते हैं। कान का इतना इम्पोर्टेंट है। तो कान क्या करें, मैं जीवन का एक हिस्सा हूँ, मैं प्रेम से सुनता हूँ। तो ये मंत्र आपने बोलना। थैंक